The aim of this experiment is to find the refractive index of a liquid by using a convex lens and plane mirror. The apparatus used in this experiment are a convex lens, a plane mirror, transparent liquid in a beaker, clamp stand with an optical needle, plumb line, spirometer and half meter scale. Refractive index of a liquid using convex lens. Consider a plane mirror and place it on the horizontal surface. Place the convex lens on top of it. This experiment requires the stand and clamp setup. Clamp the object needle to the stand in such a way that it moves along the principal axis of the lens. Now, adjust the object needle by looking into the lens so that it forms a sharp and clear image eye. Here, P is the upper surface of the lens, Q is the point on the plane mirror, and PQ are the points on the principal axis. Now, measure OP and OQ. The mean of OP and OQ gives the focal length of the lens. Keeping the setup as it is, remove the lens and pour few drops of liquid and place the convex lens on top of the liquid. This arrangement forms a plano concave liquid lens. While looking into the lens, adjust the object needle so that it forms a sharp and clear image I dash. Now, measure O dash P and O dash Q. The mean of O dash P and O dash Q gives you the focal length of the lens with liquid. F is equal to effective focal length of the liquid lens plus convex lens. F1 is equal to focal length of convex lens. F2 is equal to focal length of liquid lens. Focal length of their combination is given by 1 by F is equal to 1 by F1 plus 1 by F2. Here, if we know F1 and F, we get F2. From the lens maker's formula, N is equal to 1 plus R by F2. R is equal to radius of curvature, which we measure using spirometer. F2 is equal to focal length of liquid lens. Once we substitute these values, we get the refractive index of the liquid. Now, what do we need to do? What do we need to do? What do we need to do? So, what do we need to do? First of all, stand. With the pin. With the pin. उत्तल लेंस यानी कि कन्वेक्स लेंस, एक प्लेन मिरर समतल दर्पण, ये इसके साधन है। और क्या है जो हमें निकालना है जिस पदार्थ का, वो द्रव हमें किसका निकालना है, ग्लिसरीन का, और दूसरा क्या है बेंजीन। तो हम पहले निकालेंगे इसका ग्लिसरीन का। देखो तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, मिरर को पहले सेट करके इसका हम दो मान निकालेंगे। पहला हो गया हमारा क्या H1, एक हमें मिलेगा यानी कि एक H1 निकालेंगे, उसका हम निकालेंगे उसका फोकस F1। दूसरा हम ग्लिसरीन रखेंगे, हमें क्या मिलेगा फोकस कॉम्बिनेशन का, संयोग का। यानी जब हम पहले निकाल रहे हैं तो खाली लेंस है, तो खाली लेंस है इसलिए हमें क्या मिलेगा F1 मिलेगा, क्या मिलेगा F1। फिर हम इसमें ग्लिसरीन का एक दो बूंद रखेंगे, उसके बाद हम क्या करेंगे फिर से फोकस निकालेंगे, जिससे हमें क्या मिलेगा इस बार F, संयोग का मिलेगा, कॉम्बिनेशन का मिलेगा, किसका लेंस और ग्लिसरीन का। तो हम एक सूत्र का उपयोग करेंगे, क्या करना मतलब
देखो तो पहले हम क्या निकालेंगे, जब हमने शेप क्या रखा था, एक लेंस को रख के जब हम इसका इमेज निकाल रहे थे, जो हमें कुछ ऐसा इन्वर्टेड दिखेगा, वो हमें क्या मिलेगा, शेप ये क्या है, एफ आर। तो हमें जो भी एफ आर मिलेगा, सपोज एक्स, फिर हमने इसमें क्या रखा, तो हमें मिल रहा है क्या, इस बार हमें मिल रहा है एफ, सपोज कितना है y. तो हम यूज करेंगे फॉर्मूला, क्योंकि यहाँ पे ग्लिसरीन और साथ में कौन है, लेंस, दोनों कंबाइन है, इसलिए इनका दोनों का कैसा है, ये कॉम्बिनेशन। चैप्टर नंबर 6 में हमने पढ़ा है क्या है, फोकस ऑफ कंबाइन लेंस। तो उसका फॉर्मूला यूज करेंगे, 1 अपॉन f इज इक्वल टू 1 अपॉन f1 प्लस 1 अपॉन f2। हमारे पास f1 है, f है, हमें क्या निकालना है, f2। f2 क्या है, हमारे पास जो लिक्विड है, जो द्रव है, उसका फोकस। तो 1 अपॉन f2 is equal to 1 upon f minus 1 upon f1, और इससे हमें क्या मिल जाएगा, f2। तो पहले हम क्या निकालेंगे, f2 निकालेंगे। तो बहुत ही सिंपल है, क्या करेंगे पिन का, और इसे एडजस्ट करके, तो सामने से हटो, देखो। तो पहला क्या होगा, अभी अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो हमें कैसा मिलेगा, आमने सामने है, और अगर हम हिलाते भी तो भी दोनों साथ में कैसे करें, मूव कर रहे हैं, तो इसे तो नॉर्मली खाली क्या करेंगे, धागा का यूज करेंगे, छोटा सा ड्रॉप क्या करेंगे, आप यूसेन का ऐड करेंगे यहाँ पे, ज्यादा नहीं लेना, वरना फिर रीडिंग अच्छा नहीं आएगा। मिरर पे क्या होगा, मस्त ऐसे सर्कुलर क्या मिलेगा हमें, राउंड मिलेगा। अब हमें क्या करना है, जो इमेज था, अब इस इमेज को किसके अंदर आना चाहिए, वो ग्लिसरीन के अंदर। तो हमें वो क्या मिल रहा है, ये हो गया लेंस, नीचे हमने क्या रखा है, ग्लिसरीन। तो लेंस और ग्लिसरीन का हमें क्या मिल रहा है, कॉम्बिनेशन, संयोजन, और हमें उससे क्या मिलेगा, एफ।
तो इस से क्या होगा, दोनों एक साथ में मूव करेंगे, कोई फर्क नहीं पड़ता सर। ऐसे ऐसे कर ठीक है। बस हमें नेक्स्ट क्या करना है, दोनों F1 आया F2 आया, अब हम कैलकुलेशन करेंगे किसके लिए, F2 के लिए। F कितना है, तो 1 अपॉन है इज इक्वल टू 1 अपॉन F1 प्लस 1 अपॉन F2, मेरा हमने फॉर्मूला लिखा हुआ है। हमें क्या चाहिए, 1 अपॉन F2 इज इक्वल टू F माइनस 1 अपॉन F1। दोनों में फोकस कैसा है, पॉजिटिव में है, क्योंकि कौन सा है, उत्तल लेंस है। तो हमें मिलेगा 1 अपॉन F2 इज इक्वल टू 1 अपॉन tan 18.5 माइनस 1 अपॉन tan F1 का वैल्यू कितना है 10, तो ये हो गया कौन F 18.5 और ये हो गया 10, तो 10 माइनस 18.5 अपॉन 18.5 मल्टीप्लाई 10, सो दैटफॉर F2 इज इक्वल टू 185 अपॉन माइनस 8.5 डिवाइड करो, F2 इज इक्वल टू 176.5 हमें क्या करना है, इसी कॉम्बिनेशन को साथ में लेना है और देखो, तो सबसे पहले हमें क्या करना है, इसका हमें थिकनेस निकालना है, मोटाई निकालनी कितनी है। तो इसके लिए सबसे पहले हम क्या यूज करेंगे, आप साधन देखते हैं। नेक्स्ट हमारे पास से क्या है, माइक्रोस्पेरोमीटर। क्या है ये, इसका कौन सा है, सर्कुलर स्केल, और ये उसका क्या है, मेन स्केल। इस सर्कुलर स्केल को हम उसका वर्नियर स्केल भी कहते हैं। तो सबसे पहला इसका लीस्ट काउंट, इसके ऊपर टोटल डिवीजन कितने हैं, तो यहाँ पे जो हमें टोटल डिवीजन है वो है 20, कितना है 20, यहाँ पे हम देख सकते हैं 10 और यहाँ पे कितना है 10, ये टोटल है 20। एक्चुअली में टोटल है 10, यानी कि टोटल जो डिस्टेंस है 2 सेंटीमीटर का है, कितने का है, ऊपर 10 यानी कि 1 सेंटीमीटर, नीचे 10 यानी 1 सेंटीमीटर, ये उसका मेन स्केल है। मेन स्केल के दो लाइन के बीच का जो डिस्टेंस है, जैसा हम पहले भी पढ़ चुके हैं, वो है यहाँ पर 1 मिलीमीटर, कितना है, यानी कि 0.1 सेंटीमीटर। और ये रहा उसका सर्कुलर स्केल, या उसे हम कहेंगे उसका वर्नियर स्केल, और वर्नियर स्केल के ऊपर जो टोटल डिवीजन है वो है 100, कितना है 100। तो दोनों को डिवाइड करेंगे, तो जैसे हम पहले लिस्ट काउंट निकाले ऐसे, यानी कि लघुत्तम माप शक्ति 0.1 अपॉन 100 का आंसर मिलेगा 0.001, यानी कि 0.001 सेंटीमीटर इसका क्या है, लिस्ट काउंट। तो अब पहले से हम क्या करेंगे, मिरर के ऊपर हमने रखा, इसे पहले टाइट करेंगे, तो हम अपने आप क्या होगा, फील होगा कि हाँ ये नीचे क्या है, टच हो गया। फिर तीनों टाइट से क्या थोड़ा सा टैप करेंगे, ताकि वो क्या है, वो पता चलेगा कि वो तीनों के तीनों सही है कि नहीं। और नीचे वाले को हमें चेक करने के लिए हम किसका यूज़ करेंगे, पेपर का, किसका यूज़ करेंगे, पेपर। अब पेपर टेस्ट करने के लिए सबसे पहले से इसे डालेंगे, अगर ये नीचे से निकल जाता है ऐसा, तो इसका मतलब क्या है, ये टच नहीं, वो नीचे टच नहीं है,
इसका मतलब है नहीं जा रहा है, इसका मतलब क्या है, नीचे टच। अब किसको रखेंगे, लेंस को, लेंस को उसको सही तरह से हम रखेंगे पहले से, लेकिन ये कैसा ऑलरेडी ऊपर ही है तो इससे पहले थोड़ा सा लूज करो, ढीला करो, उसके बाद इसे हम रखें। और हम इसे क्या करेंगे, अंदाजित अप्रोक्सीमेट ऐसा रखेंगे कि जैसे क्या हो ये पूरी तरह से सही रहेगा। हम नेक्स्ट हमें क्या करने से टाइट करेंगे स्क्रू को, और जैसे ही नीचे टच होगा तो वापस से हमें फील होगा, फिर हम यहाँ पे थोड़ा सा इसको पकड़ के टैप करेंगे, देखेंगे इसका मतलब सही है। फिर हम पेपर टेस्ट लेंगे, पेपर नहीं जा रहा है, इसका मतलब कैसा है ये सही है। फिर इसे दोबारा से क्या करेंगे, हम मिरर के ऊपर रखेंगे। अब कैसे काउंट करेंगे, तो सबसे पहले हम इसका इनिशियल जो रीडिंग लिए थे यहाँ पे जो सही था किसके ऊपर, प्लेन मिरर के ऊपर, वो सा कौन सा काउंट है, इनिशियल काउंट है। अब जो है उसका कैसा है जो रीडिंग है वो हम पहले नोट कर लेंगे। जैसे यहाँ पे है 57, हमेशा परपेंडिकुलर देखें तो यहाँ पे नियर अबाउट कितना है 58 57 है, तो 58 है। तो पहले अगर वापस वो 58 पे आएगा तो कितना राउंड होगा, एक राउंड, वन राउंड। तो ये हो गया पहले कितना, वन, एक सर्कुलर डिवीजन हुआ, वन सर्कुलर डिवीजन, एक एक वृत्तीय पैमाने पे एक चक्र पूरा हुआ। फिर हम टाइट कर रहे हैं और अब नहीं हो रहा है, बस एक ही राउंड हुआ और उसके बाद क्या हो गया, ये बंद हो गया। तो हम पहले वापस से पेपर टेस्ट लेंगे, ये जा रहा है इसका मतलब अभी टाइट नहीं है। अब कितना हो गया, टू राउंड, यानी कि डिवीजन के टोटल कितने हुए, टू। थ्री कितना हो गया, लेकिन थ्री में नहीं है, इसका मतलब थोड़ा सा पीछे जाएगा। कितने राउंड है टोटल, थ्री राउंड से, टू राउंड, कितने सिर्फ दो, ठीक है। और इनिशियल काउंट इसका जो है वो कितना है, वो है 95 पे कितना ये पहले से है 95 पे कितना है 95 कैसे लेंगे लिखा है किसने हाँ देखो तो सबसे पहले हमने क्या किया ये सबसे पहले हमने क्या नोट किया यहाँ पर F पेंसिल के सिरे पर तो सबसे पहले हमने क्या किया F निकाला। तो कितना आया था हमारा 10, ऐसे हम 3 टाइम्स लेंगे अलग अलग। फिर हमने क्या निकाला, ये हमारा आ गया F1, जो भी है मीटर में, हमने सेंटीमीटर में फाइंड किया है, तो हमारे पास F1 कितना है, 10 सेंटीमीटर, मीटर में बाद में कन्वर्ट करेंगे। फिर हमने ऐसे ही कैलकुलेट किया किसको, F को, वो कितना आया था हमारा 18.5। फिर हमें F2 मिला जिसका आंसर कितना है, नियर अबाउट 20-21.76 सेंटीमीटर हो गया। फिर हमने अभी क्या निकाला, H जो हमारे पास यहाँ पे हैं, तो पहले हमने इसका ये साइड हमने निकाला ही नहीं है, पहले हमने क्या किया इसका थिकनेस निकाला है, जो हमारे पास कितना आया, तो टू राउंड्स, टू राउंड का मतलब हो गया एक कंप्लीट राउंड में कितना है, 100, एक राउंड का मतलब है 100, टू राउंड मीन्स 200 कितना है, इसको रफली करके हमें डायरेक्ट वैल्यू लिखना है, तो कितना हुआ 200, ठीक है। और बीच में कितना था अभी 95, तो हम क्या करेंगे 200, और पहले कितना था 58 पे, तो प्लस 58 टोटल हमारा कितना हो गया 258, लेकिन इनिशियल काउंट कितना है इसका 95, तो उतना हम इसमें से माइनस कर देंगे, तो जो आंसर आएगा वो हमारा क्या होगा 163, इसका क्या है, इसका नियर हाइट या रियल हाइट से इसका जो थिकनेस है वो है। तो हम ऐसा क्या करेंगे, तीनों बार हम अलग अलग करके हम यहाँ पे इसको नोट कर लेंगे, समझ में। और फिर जो आंसर आया बी माइनस से हमने किया, ये जो हमारा वैल्यू है किसकी वैल्यू आई, वो एच की, तो एच हमें यहाँ पे मिला 163, सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो हम मल्टीप्लाई करेंगे लेस काउंट से, जिसका आंसर आएगा 0.001 × 163, तो आंसर हो गया 0.163 सेंटीमीटर, कितना है 163 सेंटीमीटर।
अब हमें क्या करना है, इन तीनों के बीच का डिस्टेंस निकालना है। ये बहुत ही सिंपल सा है, इसके लिए हम यूज करेंगे इसका वाइट पेपर का। तो बहुत ही सिंपली इसको इसके ऊपर रखेंगे और थोड़ा सा प्रेस कर देंगे, तो हमें क्या मिला, तीन डॉट मिला। अब तीनों डॉट को अगर जॉइंट करेंगे तो हमें जो आंसर मिलेगा वो क्या होगा, इनके बीच का डिस्टेंस है, यानी हमें ए मिल जाएगा, स्मॉल ए। अब इसको हम मेजरमेंट लेंगे तो हमें क्या मिलेगा, 4.4, कितना ये 4 मीन्स 4.0 सेंटीमीटर, 4.3 सेंटीमीटर, 4.2 सेंटीमीटर, ठीक है। तो हमें A1 की वैल्यू, हमें डायरेक्ट A की वैल्यू लिखनी है, तो हमने 4.3, 4.2, 4, तो हमें क्या निकालना है इसका एवरेज। एवरेज कैसे फाइंड करेंगे, तो A इज इक्वल टू A1 प्लस A2 प्लस A3, जो हम ऑलरेडी 11 में इसको कर चुके हैं, 4.3 प्लस 4.2 प्लस 4 अपॉन 3 इज इक्वल टू 12.5 अपॉन 3, तो आंसर कितना है 12.5 अपॉन 3, 4.166, जिसको हम नियर अबाउट लिख सकते हैं 4.17 सेंटीमीटर। तो आंसर यहाँ पे कितना हो गया, 4.17 सेंटीमीटर, ठीक है। फिर हमने स्पेरोमीटर, चूड़ियांतर, ये सब हमने पहले ऑलरेडी लिख के रखा है, तो इसको हम डायरेक्ट नोट कर लेंगे, डायरेक्ट हमने वैल्यू लिखा हुआ है। अब इसको हम कैलकुलेट करेंगे यहाँ पे, तो हमारा पहले ये आंसर आ गया था। अब इसका यूज़ करके हमें क्या निकालना है, फोकस, क्या निकालना है, फोकस। इसके लिए हम एक फॉर्मूला का यूज़ करेंगे, ऑब्जर्वेशंस। The rough focal length of the convex lens is equal to 10 cm. Radius of curvature R of the convex lens as determined by the spherometer is equal to 20.03 cm. Observation table. Distance from the tip of the needle to the lens surface x1 without liquid, only convex lens. The distance of the needle from the surface of the lens when inverted image is formed is 19.9 cm. The distance of the needle from the surface of the plane mirror is 20 cm. Mean x is equal to x1 plus x2 divided by 2. That is 19.9 plus 20 divided by 2. That is equal to 19.95 cm. Focal length F1 is equal to 19.95 cm. When liquid is poured between the convex lens and the plane mirror, the combination is convex lens plus liquid plano concave lens. Then, the distance of the needle from the surface of the lens is 29.7 cm. The distance from the plane mirror is 30.1 cm. Mean x is equal to x1 plus x2 by 2. That is equal to 29.7 plus 30.1 by 2. That is equal to 29.9. Focal length f is equal to 29.9 cm. From lens maker's formula, 1 by f is equal to 1 by f1 plus 1 by f2. Here, f1 is equal to focal length of the convex lens, f2 is equal to focal length of the liquid lens, f is equal to focal length of their combination. Therefore, 1 by f2 is equal to 1 by f
minus 1 by f1. Substituting these values of f and f1, f2 is equal to 59.94 cm and n is equal to 1 plus 20.03 divided by 59.94. Therefore, refractive index of liquid n is equal to 1.334. Precautions. The liquid whose refractive index need to be determined should be transparent. The surface of the convex lens and the plane mirror should be clean and free from dust. The tip of the object needle should lie on the principal axis of the convex lens. Only few drops of liquid should be taken so that its layer is not thick. Tip-to-tip parallax should be removed between image and the object. No liquid drops should be allowed to spill over the upper surface of the lens. The vertical distance between the object needle and the lens should be measured with a plumb line and a meter scale.